जय जगन्नाथ शुभ सकाळ आसतु नजर पकाइबा आज दिनर सबुठु बड़ खबर उपरे भिडियोटी को निश्चित शेष जाए देखंतु सेमिति भल पाइबा आपण मानकर जारी रखिबे कमेंट बॉक्स रे निहाती जय जगन्नाथ बोली गोटे गोटे थर निश्चित लिखिदेबे डेरी न करी आरंभ करबा कोन जय जगन्नाथ नंबर 1 आरंभ हैला सर्वभारतीय डीजीपी आईजीपी सम्मेलनी उद्घाटन कले गृह मंत्री अमित शाह आरंभ हैला सर्वभारतीय डीजीपी आईजीपी सम्मेलनी लोकसेवा भवन रे केंद्र गृह मंत्री अमित शाह सम्मेलनी को उद्घाटन करिसेंती 3 दिन धरी एही सम्मेलनी चलिबा सम्मेलनी रे आतंकवादर मुकाबिला माओवादी मुकाबिला उपकूलर सुरक्षा नुआ फौजदारी आईन और निशा कारबारर मुकाबिला उपरे आलोचना हेबो पुलिस कार्य करबा समय आसुथिबा समस्या भित्तिभूमि और पुलिस कल्याण संपर्कित प्रसंग रे खोला मत रखिबे वरिष्ठ अधिकारी एही सम्मेलनी अवसर रे उत्कृष्ट सेवा लगी राष्ट्रपति पुलिस मेडल प्रदान कराजिबो। नंबर 2 भुवनेश्वर बड़ घोषणा कले प्रधानमंत्री मोदी कहले ओडिशा रे पालन हेबो प्रवासी भारतीय दिवस। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भुवनेश्वर आसी निज उद्बोधन रे बालीजात्रा कथा मने पकाइछुंती आउ कहउछुंती चलित मास रे ओडिशा रे बालीजात्रार सफल आयोजन हैला आउ आजि मु एठारे डीजीपी सम्मेलन रे जोग देबाको आसीछि। आम देश रे 100 रु 150 वर्ष हेबो एही सम्मेलन चालिछि हेले ओडिशा रे एहा प्रथम थर हेउछि। देशर प्रमुख क्षेत्रर मुख्य एठारे एही प्रेरणा नहीं निज निज स्थान को फेरिबे। 4 दिन परे 4 डिसेम्बर एठारे नौसेना दिवस पालन हेबो। पुरीर ब्लू फ्लैग बीच रे नौसेना तार शक्ति देखाइबो। एहार अर्थ ओडिशा वैषयिक नजरर केंद्र को आसीबो। पुणी 2025 जनवरी 8 रु 10 भितरे भुवनेश्वर प्रवासी भारतीय दिवसर आयोजन हेबो। विश्व सारा लोक आसीबे। दुनियार अनेक लोक को स्वागत करिबार सुजोग मिलिबो। ओडिशार भरपूर प्रचार प्रसार हेबो। नंबर 3 जंगल रे निया लिभाइबो एटीवी 18 जिला को दियाकला 139 टी गाड़ी। जंगल रे निया लिभाइबो एटीवी देशर प्रथम ऑल टेराइन व्हीकल दौड़िबो ओडिशार विभिन्न दुर्गम जंगल रे निया लिभाइबा सहित जीवजंतु उद्धार कार्य रे सहायक हेबो। एथर 18 टी जिलार जंगल रे पैंतरा मारिबो 139 एटीवी गाड़ी। निया को करिबो नियंत्रण खाली निया को लिभाइबो ता नुहे बाली माटी कादुओ रास्ता पहाड़िया अंचल एवं जेउटी रास्ता नहीं सेठाको मध्य जाई परिबो। एथिपाई राज्यर विभिन्न जंगल को मिलिछि ऑल टेरेन मोटर जान बा एटीवी एवं अग्नि निराकरण सहायता यूनिट। नंबर 4 आज लैंडफॉल करिबो बात्या फेंगाल। दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर रे सृष्टि होइथिबा गभीर अवपात घनीभूत होई बात्यारे परिणत होइछि। एहार प्रभाव रे तमिलनाडु रे प्रबल वर्षा होइथिबा बेले भुवनेश्वर रे मध्य किछि स्थान रे हल्का वर्षा होइछि। तेबे आज तमिलनाडु आंध्र मझिरे बात्या फेंगा लैंडफॉल करिबो बोली सूचना मिलिछि। तेबे ओडिशा उपरे प्रभाव नथिले सुधा झिपिझिपि वर्षा होइछि। एही घूर्णिबलय जोगु तमिलनाडु रो उपकूलवर्ती अंचल रे आसंता 2 दिन धरी प्रबल वर्षा हेबा संभावना रही। नंबर 5 महाराष्ट्र रे दुर्घटना दुख प्रकाश कले प्रधानमंत्री मृतकों को 2 लाख टंकार सहायता घोषणा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी महाराष्ट्र गोंडिया रे एक बस दुर्घटना रे प्राण हराइथिबा लोकों प्रति गभीर शोक प्रकाश करिसेंती। मृतकों परिवार को प्रधानमंत्री रिलीफ पांठी पक्षरु 2 लाख टंका एवं आहतों को 50,000 टंकार अनुकंपामूलक सहायता राशि घोषणा करिसेंती। प्रधानमंत्री मोदी महाराष्ट्र गोंडिया रे घटी बस दुर्घटना रे प्राण हराइथिबा व्यक्तिंक पई मु दुखित जो माने निज प्रियजन को हराइछंती सेमानक प्रति समवेदना जणाउछि। आहत माने शीघ्र सुस्थ हुंतु क्षतिग्रस्तों को स्थानीय प्रशासन सहायता करुछि। प्रत्येक मृतकों परिवार को 2 लाख टंकार अनुकंपामूलक सहायता प्रदान कराजिबो। नंबर 6 पुणी बढ़िबो आलू दर आलू देबेनी दीदी कौनसी राज्य को आलू देबाको पश्चिमबंग मुख्यमंत्री ममता बनर्जी मना करिबा परे बढ़िछि चिंता। पश्चिमबंग पुलिस ओडिशा आसुथिबा आलू ट्रक छाड़ुनी। सीमारे 2 दिन हेला अटकिछि शह शह आलू ट्रक। लक्ष्मण नाथ टोलगेट पाखरु किछि गाड़ी फेरी जाइछि। जनवरी फेब्रुआरी रे नुआ आलू अमल न हेबा पर्यंत राज्यरु आलू और पियाज रप्तानी उपरे पश्चिमबंग सरकार कटकणा लगाइछंती। अगस्ट रे पश्चिमबंग आलू
रप्तानी बंद करबा परे ओडिशा रे स्थिति अणआयत होइथिला। एबे पुणी से भली संकट देखादेब कि राज्य को आलू ट्रक छाड़ुनी पश्चिमबंग एहा परे बढ़िबारे लागिछि आलू दर। नंबर 7 गणशिक्षा विभाग बड़ घोषणा 496 टीजीटी पदवी सृष्टि। एणिके स्कूल ले ओडिया भाषा पाई स्वतंत्र ओडिया शिक्षक नियुक्ति हेबे। ओडिया शिक्षक माने राज्य रे तालीम प्राप्त स्नातक शिक्षकों परि समान दरमा एवं भत्ता पाइबे। ओडिशा सरकार स्कूल एवं गणशिक्षा विभाग ए संपर्क में विज्ञप्ति जारी करिछि। 2023 मसीह रे टीजीटी पाई ओडिशा रे सृष्टि होइतिबा मोट 1984 टीजीटी पदवीर 496 पदवी एही सुविधा पाइबे बोली विभाग कहिछि। एमाने स्वतंत्र भावे ओडिया पढ़ाइबे। टीजीटी पदवी गुड़िकु टीजीटी वर्ग अधीन रे एक उपवर्ग हेबो बोली विभाग कहिछि। नंबर 8 ओटीपी आसेबा बंद खबर को नहीं स्पष्ट कला ट्राई। आसंता काली ठारू मोबाइल को कौनसी ओटीपी आसीबो नाही। बिना ओटीपी रे किभଳି काम करा जिवो ताहाकु नहीं लोके चिंता रे पड़ी जाइथिले। ए खबर को नहीं ट्राई लोकमानंकु चिंता न करिबाकू सूचना देछि। भारतीय दूरसंचार नियामक कर्तृपक्ष एक्स रे एक पोस्ट शेयर करी सूचित करी कहिछि दूरसंचार नियामक देश रे वृद्धि पाउथिबा साइबर अपराध को ह्रास करबा पई गत किछि वर्ष हेबो उद्यम जारी रखिछि। नकली कॉल व मेसेज को अटकाइबा पई अक्टोबर 1 रु नुआ नियम लागू करि दैछि। एथि सहित टेलीकॉम कंपनी को मेसेज ट्रेसेबिलिटी को मैंडेट करबा पई आज समय दिया जाइछि। ए नुआ नियम लागू हेले काहारी को ओटीपी मिलिबारे विलंब हेबो नाही। तेणु सोशल मीडिया रे घुरी बुलुथिबा खबर को विश्वास करी आदौ विचलित होंतु नाही। नंबर 9 पुणी थरे भारत को बड़ दायित्व। जातिसंघर शांति रक्षा आयोगर सदस्य भावरे निर्वाचित हैला भारत। समग्र विश्व प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नेतृत्व को प्रशंसा करुछि। एही कारणरू भारतर स्थिति विश्व मानचित्र रे स्वतंत्र परिचय सृष्टि करछि। समग्र विश्व पाई भारत भूमिका को अनुभव करुछि। तेणु भारत पुणी थरे 2025-26 पाई मिलित जातिसंघर शांति रक्षा आयोगर सदस्य भावरे निर्वाचित होछि। आयोगरे भारतर वर्तमानर कार्यकाल डिसेंबर 31 रे शेष हेबो। मिलित जातिसंघ को भारतर स्थायी मिशन गुरुवार दिन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स रे एक पोस्ट रे कहिछि जे 2025-26 अवधि पाई भारत मिलित जातिसंघर शांति रक्षा आयोग को पुनः निर्वाचित होछि। जातिसंघर शांति रक्षा पाई प्रतिष्ठाता सदस्य तथा प्रमुख योगदानकारी भावरे विश्व शांति एवं स्थिरता दिगरे कार्य करबाकू भारत पीबीसी सह जड़ित हेबा पाई प्रतिश्रुतिबद्ध। नंबर 10 केउंठी हेबो आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी आज निष्पत्ति। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2025 बैठक स्थगित। पीसीसीआई एवं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड समेत समस्त बोर्ड सदस्यों को नहीं गतकाली बैठक हेबार थिला। एही बैठक रे चैंपियंस ट्रॉफी केबे एवं केउठारे खेला जिवो ताहा स्थिर करा जाइथांता। हाइब्रिड मॉडल टूर्नामेंट आयोजित होई पारिबो कि नाही किबा पूरा टूर्नामेंट केवल पाकिस्तान ले खेला जिवो ए नै आलोचना होइथिला। किंतु आईसीसी रा बैठक को स्थगित करा जायछि। टूर्नामेंट उपरे कोनोसी निष्पत्ति निया जाय नाही। पाकिस्तान चैंपियंस ट्रॉफी आयोजन करुछि किंतु भारतीय दल पड़ोसी देश भ्रमण करने को मना कर देछि। सेबेठारु टूर्नामेंट केबे ओ केउठारे खेला जिवो से ने विवाद लागि रहिछि जेउथि पई आईसीसी एही बैठक आयोजन करिथिला। मीडियार रिपोर्ट अनुसार एहा एक वर्चुअल मीटिंग थिला। ए बैठक केवल 10 रु 15 मिनिट पर्यंत रहि पारे जहा परे बैठक आज पर्यंत स्थगित रखा जायछि। नंबर 11 दुकान आगरे ओडिया रे फलक न थिले सावधान गणिबे 25,000। ओडिया रे नाम फलक लेखु नथिले सावधान मोटा अंकर देबे जरिमाना। एणिकी दुकान आगरे ओडिया रे रहइबो नाम फलक स्पष्ट भाबे ओडिया रे नाम फलक लेखिबा पाई बाध्यतामूलक करा जायछि। ओडिशा दुकान एवं वाणिज्यिक प्रतिष्ठान अधिनियम 1956 अनुसार बाध्यतामूलक करा जायछि। नियम उल्लंघन कले कार्यानुष्ठान हेबो बोली कहा जायछि। जरिमाना पाई मध्य घोषणा करा जायछि। प्रथम थर नियम उल्लंघन कले 5,000 टंका जरिमाना देबाकू हेबो। सेहि परि द्वितीय थर नियम खिलाफ कले 25,000 टंका जरिमाना हिसाब रे देबाकू हेबो। नंबर 12 गहम दर को नियंत्रण करबा पाई मुक्त बजार विक्रय योजना अधीन रे ई नीलाम करिबे केंद्र सरकार। खोला बजार रे गहमर मूल्य को नियंत्रण करबा पाई भारतीय खाद्य निगम खोला बजार रे गहमर मूल्य को ह्रास करबा लागि अटा मिल्स बा गहम सामग्री उत्पादनकारी बा प्रोसेसर बा शेष गहम व्यवहारकारी को ई नीलाम माध्यम रे बिक्री करबा लागि खोला बजार रे 25 लाख मेट्रिक टन गहम बजार को छाड़बा पाई भारत सरकार निष्पत्ति नेछंती। खाद्य अर्थनीति रे मुद्रास्फीति धारा को नियंत्रण
नियंत्रण करबा पई भारत सरकार खाद्य और साधारण बंटन विभाग 2024 पाई निजर ओएमएसएस नीति रे गहम पाई 2325 बा क्विंटल एवं गहम पाई 2300 टंका संरक्षित मूल्य स्थिर करी आरएमएस 2024-25 समेत 2025 मार्च 31 तारिख पर्यंत ई नीलाम माध्यम रे घरोई पक्षकों को बिक्री करबा पई धार्य करछि। नंबर 13 कारू 88 केजी रूपा इटा सह नगद 5 लाख टंका जबत। चोरा चालाण बेले जबत है विपुल परिमाणर रूपा इटा सह नगद टंका। ब्रह्मपुर कोलकाता अभिमुखे जाउथिबा बेले बाटरे माड़ी बसिला ब्रह्मपुर पुलिस। घटनार खोलताड़ आरंभ करिछि पुलिस। खबर मुताबक खलिकोट थाना गरापल्ली टोल प्लाजा निकटरे गतकाली खलिकोट पुलिस पक्षरु चेकिंग समय एक कार भितरु 88 केजी रूपा इटा सह नगद 5 लाख टंका जबत होइछि। এই ঘটনারে পুলিশ দুই ব্যবসায়ীଙ୍କୁ অটক রখি পচরা উচরা করুছি। नंबर 14 অশ্লীল নেটওয়ার্ক সহ জড়িত অর্থ হেরফের মামলারে চড়াউ। রাজ কুন্দ্রাଙ୍କ ঘরে ইডি চড়াউ। অশ্লীল নেটওয়ার্ক সহ জড়িত অর্থ হেরফের মামলারে আজি অভিনেত্রী শিল্পা সেট্টিଙ୍କ স্বামী তথা ব্যবসায়ী রাজ কুন্দ্রাଙ୍କ ঘর এবং কার্যালয়ে এনফোর্সমেন্ট নির্দেশালয় চড়াউ করেছি। মুম্বাই এবং উত্তরপ্রদেশর প্রায় 15টি স্থাନରେ চড়াউ চালিছি। মোবাইল আপ্লিকেশন এবং অন্যান্য মোড মাধ্যমে অশ্লীল বিষয়বস্তু বଣ୍ଟନ ଅଭିଯୋଗରେ ସ୍ନାଗ୍ଧ ଭୂମିକା ରହିଛି ବୋଲି ଅଧିକାରୀମାନେ କହିଛନ୍ତି। ଏହା ପୂର୍ବରୁ 2021 ଜୁନରେ ଅଶ୍ଳୀଳ ଚଳଚ୍ଚିତ୍ର ନିର୍ମାଣ ଅଭିଯୋଗରେ ରାଜ କୁନ୍ଦ୍ରା ଗିରଫ ହୋଇଥିଲେ। नंबर 15 30 टंकारे बिक्री हेबो आलू नचेत कार्यानुष्ठान नियाजिब। आलू ट्रक बंद नहीं नवीन आड़क दोष ठेलिले जोगाण मंत्री कृष्णचंद्र पात्र। सीमारे अटकी रही शह शह आलू गाड़ी बॉर्डर डे आलू जेपरी ओडिशा को न जाए से दीदी निर्देश में चली कड़ा पेट्रोलिंग। राज्य को आलू ट्रक आसवा कमिबारु दर भी उपरमुआ हेलानी जहाकु नै चिंतारे खाउटी ओ व्यवसायी। एसबु भितरे भाई भौणी संपर्क प्रसंग उठाई पूर्वतन मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक को निशाना करिसेंती जोगाण मंत्री। से कहते जे पश्चिमबंग कहीं बारंबार एभली करुछि मु जानि नाही। भाई कहिथिले बोली भौणी बंद करिथिबे किंबा भाई चिट्ठी लिखिथिबे सेथिपाई आलू देउ नाही। तेबे कोन पाई बंद करा जायछि अनुध्यान करिबी। दिनक भितरे 8 टंका बढ़ी किलो 35 रे पहुंचिलाणी आलू। तेबे 30 टंकारे आलू बिक्री हेबो बोली बैठक परे मंत्री सूचना दैछंती। चढ़ा दर रे बिक्री कले कार्यानुष्ठान नियाजिबो बोली से कहछंती। नंबर 16 जीएसटी अनियमितता पाई क्षुद्र व्यवसायी उपरे आउ लागिबनी अतिरिक्त जरिमाना। छोट बा क्षुद्र व्यवसायी को आश्वस्ति। जीएसटी अनियमितता पाई आउ क्षुद्र व्यवसायी को लागिबनी अतिरिक्त जरिमाना। जीएसटी आईन धारा 128 उपधारा ख को कोहल करिसेंती केंद्र सरकार। जीएसटी रिटर्न नियमित न देले एने थिला आर्थिक जरिमाना व्यवस्था जहाकु नै सर्वभारतीय व्यवसायी संघ केंद्र अर्थ मंत्रालय को अभियोग करिथिला। जीएसटी संक्रांत रे केंद्र सरकार को एपरि निष्पत्ति संपर्क रे व्यवसायी को सचेतन कराजिबो। एने खोद जीएसटी कमिशनर आज उत्कल चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री रे एक ओरिएंटेशन कार्यक्रम करिवे। नंबर 17 पाटपुर थाना देशर द्वितीय श्रेष्ठ थाना पुरस्कृत कले केंद्र गृहमंत्री। गंजाम जिला पाटपुर थाना देशर द्वितीय श्रेष्ठ थाना भावे केंद्र गृहमंत्री अमित शाह पुरस्कृत होछि। लोकसेवा भवन कन्वेंशन सेंटर रे उद्घाटित होइथिबा अखिल भारतीय पुलिस महानिर्देशक बा महानिरीक्षक सम्मेलन रे पाटपुर थाना को देशर द्वितीय थाना भावे पुरस्कृत करा जायछि। उक्त सम्मेलन रे राज्य आरक्षी महानिर्देशक श्री जोगेश बहादुर खुरानिया जोग देथिबा बेले ओडिशा पुलिस पई एही सम्मान अत्यंत गर्व और सम्मानर मुहूर्त बोली मत व्यक्त करिसेंती। नंबर 18 16 वर्षरु कम बयस पिलांकु सोशल मीडिया मना। 16 वर्षरु कम बयस पिलांकु सोशल मीडिया मना। एणिकी पिला माने फेसबुक इंस्टाग्राम एवं एक्स अकाउंट व्यवहार करि परिबे नाही। ऑस्ट्रेलिया संसद रे गृहीत होईछि एपरि ऐतिहासिक प्रस्ताव। एही नियमर अवमानना कले जरिमाना लागू कराजिबो। विश्व रे प्रथम थर केउ देश रे एपरि ब्यान लगा जायछि। जेउ प्लाटफॉर्म एही नियम पालन रे व्यर्थ हेबो सेमानको उपरे प्राय 32.6 मिलियन डॉलर जरिमाना लागू कराजिबो। एही कड़ा बिल गत बुधवार निम्न सदन रे ओ गुरुवार उच्च सदन रे गृहीत होइथिला।
नंबर 19 देश रे मॉडल हेबो ओडिशा अग्निशम विभाग एणिकी अग्निशम विभाग रे महिला मानकु मिलिबो नियुक्ति एने मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी दैछंती सबुज संकेत अग्निशम विभाग रे फायरमैन पदवी रे महिलांक नियुक्ति विषय को विचार को नियाजिबो बोली मुख्यमंत्री ओयूएटी सम्मेलन कक्ष रे आयोजित नियुक्ति मेला रे घोषणा करछंती। राज्य स्तरीय अग्नियोद्धा नियुक्ति समारोह रे मुख्यमंत्री नव नियुक्ति को नियुक्ति पत्र प्रदान करछंती। नंबर 20 वंदे भारत एक्सप्रेस उपरे पुणी पत्थर माड़ ट्रेन लो भांगिला काच डेराडून आनंद विहार जाउथिबा वंदे भारत एक्सप्रेस उपरे बुधवार दिन पत्थर माड़ करा जायथिला। एही घटना मेरठ रु मोदी नगर आसीबा समय स्टेशन रु 5 किलोमीटर पूर्वरु एही पत्थर माड़ होछि। किछि असामाजिक व्यक्ति ट्रेन लो E1 एवं C4 कोच उपरे पत्थर फोपाडिछंती। एही पत्थर माड़ कारणरु ट्रेन लो काच भांगी जायछि हेले काहारे किछि क्षति होई नाही। एही मामला रे एफआईआर रुजु करा जायछि। नंबर 21 युद्ध रे सटन 2 क्षेपणास्त्र मुतयन लागि पुतिन का आदेश। रूसिया और यूक्रेन युद्ध मध्य पुतिन का आउ एक पदक्षेप एबे विश्व को आतंकित करिछि। रूसिया राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन कथित रूपे परमाणु सक्षम RS-28 सर्मट क्षेपणास्त्र को युद्ध रे मुतयन करबा पई आदेश दैछंती। एही विपज्जनक क्षेपणास्त्र को साधारण भाषा रे सटन 2 कहा जाउछि। एहा विश्वर सबुठु घातक अस्त्र मध्य अन्यतम और एकाथरके 25,556 किलोमीटर दूर रे लक्ष्य संधान करिपारे। नंबर 22 टळीगला बड़ दुर्घटना माटी तळु विपुल परिमाणर विस्फोरक सामग्री जबत कले जवान। माटी तळु मिलिला विपुल परिमाणर विस्फोरक सामग्री। सर्च ऑपरेशन बेले बौद्ध जिला मनमुंडा थाना कनागुड़ा अंचलरू एहाकु ठाब करिसंती जवान माने। फଳରେ बहुत बड़ विस्फोरणरू रक्षा पाइगले सुरक्षाकर्मी और अंचलवासी। बौद्ध एसपी नागराज देवरकोंडांक सूचना मुताबक मनमुंडा थाना कनागुड़ा अंचल नक्सल गतिविधि थिबा नै सूचना मिलिथिला। परे डीवीएफ जवान माने कम्बिंग ऑपरेशन ले जाइथिले। कनागुड़ा गां ठरू 500 मीटर दूर रे जंगल रे सर्च ऑपरेशन बेले ए विस्फोरक सामग्री ठाब करिथिले डीवीएफ जवान और बम स्क्वाड। नंबर 23 मत्स्य संपद संरक्षण पाई माछ धरा कार्यकलाप उपरे निषेधादेश। भारत सरकार को मत्स्य चाष प्राणी संपद एवं दुग्ध उत्पादन मंत्रालय अधीन मत्स्य विभाग मत्स्य संपद संरक्षण एवं सामुद्रिक मत्स्य चाषर स्थिरता पाई पूर्व उपकूल सहित ओडिशार 480 किलोमीटर दीर्घ उपकूल रे एप्रिल 15 रु जून 14 पर्यंत वार्षिक माछ धरा कार्यकलाप उपरे एक समान निषेधादेश लागू करुछि। यह व्यतीत ओडिशा सरकार प्रतिवर्ष नवेम्बर 1 रु मे 31 मध्य ऑलिव रिडले कंच संरक्षण पाई ओडिशा उपकूलर 120 किलोमीटर अंचल रे वन्यप्राणी अभयारण्य देवी नदी मुहाण ऋषिकल्या नदी मुहाण एवं धामरा नदी मुहाण माछ धरिबा उपरे प्रतिबंधक लगाई थांती।